अब यहाँ से पेन स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, छोड़ो छोड़ो। हाँ जी, क्या नाम है आपका? सचिन। कहाँ से बिलोंग करते हो आप? सिराजवाला। ठीक है, क्या प्रॉब्लम थी आपको? नेक की और सर्वाइकल पेन, साथ में लोअर बैक पेन की थी। अच्छा, कितने टाइम से था? 3-4 मंथ से। ठीक है, अच्छा, प्रॉब्लम काफ़ी होती थी आपको? या काफ़ी दर्द था, नेक पर ज़्यादा था, बढ़ते थे उस टाइम। अच्छा अच्छा, स्टडी करते वक्त करते थे। ठीक है ठीक है। अच्छा, हमसे आपने कितनी सीटिंग्स कंप्लीट की हैं? 4 सीटिंग कंप्लीट की हैं। ठीक है, तो ट्रीटमेंट लेने के बाद आप कैसा महसूस कर रहे हो? मतलब 80 to 90% दर्द ठीक है, मतलब कम है, उतना नहीं है। ठीक है, तो पहले से काफ़ी बेटर महसूस कर रहे हो आप? हाँ। ठीक है, सेटिस्फाइड हो बिल्कुल आप? हम्म। ओके, थैंक यू।